हेलो फ्रेंड्स, मैं शोभन और आप लोग देख रहे हो आई मेड वीडियो। दोस्तों, आज मैं इस वीडियो में दिखाऊंगा Xiaomi का नया डिवाइस Redmi Note 6 Pro का साउंड क्वालिटी कैसा है, एक्सटर्नल माइक में ये इसका साउंड कैसा है, ये मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ। पर दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नया हो दोस्तों, सब्सक्राइब बटन को प्रेस कर लीजिए। दोस्तों इधर देखिए दोस्तों, मेरे पास यहाँ पे दो माइक है, एक ईयरफोन है और एक जेनरिक लैपल माइक है। तो मैं दोनों का साउंड दिखाऊंगा, आपको चेक करके बताऊंगा कि इसका साउंड क्वालिटी कैसा है एक्सटर्नल माइक के। तो दोस्तों एक बात, अभी जो आप साउंड सुन रहे हो, जो वॉइस क्वालिटी आप सुन रहे हो, वो इस Redmi Note 6 Pro का जो इंटरनल माइक है उसी का आवाज़ आप सुन रहे हो। अभी मैं आपको जो माइक का आवाज़ सुनाऊँगा उसमें उसको अभी जो आप साउंड सुनेंगे उसमें मैं ये वाला जो जेनरिक माइक है लैपल माइक, इसको कनेक्ट करके मैं आपको वॉइस क्वालिटी सुनाता हूँ कैसा है। हेलो फ्रेंड्स, तो अभी जो आप साउंड सुन रहे हो वो दोस्तों मेरा लैपल माइक का साउंड है। इधर देखिए एसी चल रहा है, ये एक सर्वर रूम है, तो यहाँ पे नॉइज़ तो होता है, पर ये नॉइज़ को अगर मैं छोड़ दूँ फिर भी इसका जो साउंड क्वालिटी है आपको सुनाई देगा, एक नॉइज़ सुनाई देता है। अगर आप हेडफोन यूज़ करेंगे तो वो नॉइज़ आपको सुनाई देगा। तो दोस्तों अभी मैं आपको देखिए रूम से थोड़ा बाहर जाता हूँ जहाँ पे एसी का कोई नॉइज़ नहीं है। यहाँ पे देखिए दोस्तों, कोई एसी वगैरह कुछ नहीं चल रहा है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे अभी ठंड का मौसम है, ना फ़ैन चल रहा है ना एसी है इस रूम में। तो फ़िलहाल अभी जो आपको साउंड मिल रहा है वो मेरे माइक के थ्रू मिल रहा है और मैं ओपन कैमरा यूज़ कर रहा हूँ। तो आप खुद जज कीजिए इसका साउंड कैसा है। Xiaomi का जो डिवाइस है ये Redmi Note 5 Pro और Redmi Note 6 Pro सभी में एक ही जैसा साउंड आता है, मैंने ये चेक करके देखा। पर मेरे पास जो अलग डिवाइस है वो Redmi 5A या Redmi 5A या Redmi 2 Prime। Redmi 2 Prime से मैंने बहुत सारा वीडियो पहले मैंने रिकॉर्डिंग किया, उसमें ऐसा कोई नॉइज़ नहीं आता था। पर ये जो डिवाइस है इसमें देखिए एक नॉइज़ आता है आपको बैकग्राउंड में। और अगर आप और भी ज़्यादा प्रॉब्लम होता है, अगर मैं डेटा तो छोड़िए, अगर मैं एरोप्लेन मोड में इसको रिकॉर्डिंग करूँगा तो शायद ये जो साउंड का आवाज़ जो नॉइज़ है वो थोड़ा कम होता है। अगर मेरा नॉर्मल मोड में रहता है, जैसे मेरा देखिए मैं फ़िलहाल अभी एरोप्लेन मोड में जाता हूँ, तब देखिए साउंड में थोड़ा चेंजेस शायद आएगा। देखिए मैंने एरोप्लेन मोड ऑन कर दिया, ठीक है, मेरा जो नेटवर्क है वो मैंने डिसेबल कर दिया, एरोप्लेन मोड ऑन हो गया। तो अभी देखिए दोस्तों, आपको कोई फ्रीक्वेंसी का आवाज़ या कोई नॉइज़ शायद कम है, पर नॉइज़ है, आपको नॉइज़ सुनाई देगा। ठीक है दोस्तों, अभी मैं आपके सामने फ़िलहाल मेरा जो ईयरफोन है मैं इसे कनेक्ट करके दिखाता हूँ। देखिए चेंजेस क्या आ रहा है आपको वो वीडियो में देखा पता चलेगा, मुझे फ़िलहाल नहीं पता चल रहा है, तो मैंने अभी इसे चेंज कर दिया। हेलो, अभी साउंड कैसा है अब एक बार देख लीजिए दोस्तों। मैं फिर से उसी सर्वर रूम में जाता हूँ, तो आप लोग देखिए कैसा साउंड है। साउंड कैसा है आप देख के मुझे बताइए कैसा साउंड है इसका। और फिर मैं एरोप्लेन मोड को ऑफ कर देता हूँ। देखिए नेटवर्क ऑन कर दिया। दोस्तों अभी इसका साउंड क्वालिटी कैसा है आप थोड़ा बताइए मुझे। तो ये बहुत ही घटिया प्रॉब्लम है। अगर कोई जब मैं यूट्यूब का कोई वीडियो अगर रिकॉर्डिंग करता हूँ तो मुझे बहुत ही दिक्कत होता है। तो इस बारे में मैंने जो MI का कम्युनिटी है वहाँ पे मैंने कंप्लेन किया। देखते हैं आगे कोई अपडेट में ये सॉल्व होता है या नहीं है होता। फ़िलहाल के लिए दोस्तों इतना ही। और अगर आपको भी ऐसा कोई दिक्कत होता है तो आप ज़रूर कमेंट में लिख के बताइए। और
मेरे चैनल को प्लीज़ सब लोग सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही।